जय हिंद साथियों। इसीलिए कहा गया है कि घरों के बाहर आप किसी मिट्टी के बर्तन में पानी भर कर रखें। ये एक बर्तन मैंने रखा हुआ है जिसमें आप देख सकते हैं कि कबूतर उस पानी में स्नान कर रहा है। यानी कि जिस प्रकार से मनुष्य की ज़रूरत होती है उसी प्रकार से पशु पक्षी भी की भी ज़रूरत होती है पानी। तो आप स्वयं देख सकते हैं किस प्रकार से कबूतर आनंद ले रहा है पानी का। तो ये कहा गया है कि आप घरों के बाहर बर्तन मिट्टी का अवश्य रखें, जिससे कि पशु पक्षी न केवल पानी पी सके बल्कि गर्मी से बच सके। बस ये एक छोटा सा संदेश था, शायद आपको पसंद आया होगा और आप भी ये कार्य करेंगे जो कि नेक कहा जा सकता है। धन्यवाद।